नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन वर्ल्ड चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों मैं आज लेके आया हूँ एस्क्रिल LS। दोस्तों ये जो एस्क्रिल LS है ये खांसी की दवा है। दोस्तों इसका जो MRP है 98 रुपया 50 पैसे। दोस्तों ये गैलमार्क कंपनी जो प्रोडक्ट करती है। दोस्तों इसका कंपोजिशन के बारे में चलिए जानते हैं। दोस्तों इसका जो कंपोजिशन है लिबोसेटामोल सल्फेट, एम्बोक्सल हाइड्रोक्लोराइड एंड गुइफेसेंस एक्सपेक्टेंट। दोस्तों ये जो कंपोजिशन है सीने में हमारा जो कब्ज जम जाते हैं उसको निकालने के लिए ये मेडिसिन यूज किया जाता है। दोस्तों ये 100 ml के बोतल में आता है। ये आप डॉक्टर के प्रिस्क्राइब के बिना मत लेना। इसके डोज एज वेट के अनुसार डॉक्टर लोग प्रिस्क्राइब करते हैं। दोस्तों ये जो मेडिसिन है 12 साल से कम उम्र के बच्चे को मत देना। दोस्तों ये जो लोगो देख रहे हैं ये इंडिकेट करेगा कि ये अपने सही मेडिसिन कीना है। दोस्तों ये जो मेडिसिन है मैं आपको फिर एक बार बोलना चाहता हूँ, ये खांसी की दवा है। जैसे कि आप ज़्यादा खांसी हो रहा है, जैसे कि कब्ज जम गया सीने में, इसी दौरान ये आपको यूज कर सकते हैं। दोस्तों ये 12 साल बच्चे को 12 साल कम से बच्चे को इसे मत देना। दोस्तों इसका जो एस्क्रिल LS है वो पीडियाट्रिक में आता है। दोस्तों ये जो सिरप है ये इंडिया में ज़्यादा बिकने वाला एक सिरप है, नंबर 1 सिरप है। इसका साइड इफेक्ट में जानते हैं। दोस्तों ये जिम चलाना, उल्टी आना, ऐसे कुछ नॉर्मल जो साइड इफेक्ट देखने मिलेगा जो कि बहुत कम है। दोस्तों का टेस्ट थोड़ा जैसे कि झंझना टाइप का होता है, पर ये बेहतरीन काम करता है। दोस्तों मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर कुछ जाना है तो कमेंट में ज़रूर टाइप करें। दोस्तों ये जो मेडिसिन है ये ज़्यादातर याद रखें कि जो कफ है इसमें इस्तेमाल किया जाता है, सूखे खांसी के लिए नहीं।